हेलो दोस्तों, ट्रेंडिंग बाइट में मैं लेके आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग, यूजफुल और लेटेस्ट फीचर्स जो काफी हेल्पफुल और मजेदार होने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले फटाफट से मुझे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सारी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मिलती रहे। मैं हूँ आपका जिनी, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। पहला अपडेट है कोविजिलेंट कोविड असिस्ट एप्लीकेशन। दोस्तों, ये एप्लीकेशन आपकी कफ को लिसन करके कोविड के होने का रिस्क डिटेक्ट करेगी। डेवलपर्स के मुताबिक इसकी एक्यूरेसी 84% तक है और ये कोविड को अर्ली स्टेज में डिटेक्ट करने में काफी सफल हो सकती है। ये एप्लीकेशन कफ के हजारों सैंपल्स को प्रोसेस करके रिजल्ट्स सिर्फ 5 सेकंड्स में दे देगी। इसके लिए आपको इस एप्लीकेशन में कफ को रिकॉर्ड करना है। रिकॉर्डिंग के लिए आपको बिना मास्क लगाए मोबाइल से 6 सेंटीमीटर की दूरी पर एक साइलेंट एनवायरनमेंट चाहिए। कोविड काल में ये एप्लीकेशन बहुत ही हेल्पफुल हो सकती है। इस एप्लीकेशन के रिलीज होते ही मैं आपको इसकी सारी डिटेल्स देने की कोशिश करूंगा। अगला अपडेट है आरटीआई एडवाइस एप्लीकेशन। दोस्तों, मनी लाइफ फाउंडेशन ने एक यूनिक एप्लीकेशन आरटीआई एडवाइस यानी राइट टू इंफॉर्मेशन एडवाइस को लॉन्च किया है। इस एप्लीकेशन में आप अपनी कोई भी क्वेरी, जैसे कि आपको किसी गवर्नमेंट ऑफिस में कोई डॉक्यूमेंट सबमिट करने हो या आपको आरटीआई के अंडर अपनी बिल्डिंग का प्लान देखना हो, ऐसी कोई भी क्वेरीज को अपनी कंफर्टेबल लैंग्वेज में रेज कर सकते हो और आपको उसी लैंग्वेज में बहुत ही जल्दी उस क्वेरी का सलूशन मिल जाएगा। इसके अलावा आप ऑलरेडी रेज क्वेरीज में भी अपनी क्वेरी और उसके सलूशन को सर्च कर सकते हो। ये एप्लीकेशन बहुत ही यूजफुल हो सकती है और ये एंड्रॉइड एंड आईफोन दोनों यूजर्स के लिए अवेलेबल है। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलते हैं अगले अपडेट की तरफ, ई संपदा पोर्टल। दोस्तों, ई संपदा पोर्टल बहुत सारी सर्विसेज को इंटीग्रेट करके लॉन्च किया गया है। इसमें जितने भी सरकारी अकोमोडेशंस जैसे गवर्नमेंट ऑफिस कॉम्प्लेक्सेस, गवर्नमेंट रेजिडेंशियल एरियाज, गवर्नमेंट हॉलिडे होम्स से जुड़ी कोई भी इंफॉर्मेशन या उनसे रिलेटेड कोई भी काम होता है, उन सब के लिए इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल किया जाएगा। ये पोर्टल वन नेशन वन सिस्टम की तरह काम करेगा, जिसमें स्क्रीन पर दिए गए सारे वेबसाइट और एप्लीकेशन को इंटीग्रेट करके सिंगल प्लेटफॉर्म पर लेके जाने का प्लान है। इस पोर्टल की वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगला अपडेट है कोरक्षक एप्लीकेशन। दोस्तों, इंडिया ने कोरोना सेफ्टी ट्रेनिंग एप्लीकेशन कोरक्षक की घोषणा की है। ये एप्लीकेशन एसेंशियल सर्विस प्रोवाइडर्स को उनके वर्क प्लेस और डेली वर्क रूटीन में कोविड-19 से सतर्क रहने में बहुत हेल्प करेगी। इस एप्लीकेशन के यूजर्स को कोरोना वायरस से बचने के लिए टेक्स्ट, वीडियो एंड ऑडियो कंटेंट मल्टीपल लैंग्वेज में दिया जाएगा। इस एप्लीकेशन को यूज करके डिलीवरी पर्सन्स, शॉपकीपर्स, सिक्योरिटी गार्ड्स, होम स्टाफ जैसे मेड्स, केयर टेकर और सबसे इंपॉर्टेंट पुलिस एंड हेल्थ प्रोफेशनल्स जैसे डॉक्टर्स एंड नर्सेस कोरोना से सेफ्टी एंड प्रिकॉशन की ट्रेनिंग बड़ी आसानी से ले सकते हैं। ये एप्लीकेशन कोरोना को मात देने में बहुत हेल्पफुल हो सकती है। फिलहाल आज की अपडेट्स में इतना ही। दोस्तों, अगर इस वीडियो से आपको कोई यूजफुल इंफॉर्मेशन मिली हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आपका लाइक ही मुझे मोटिवेट करता है, तो फटाफट से मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।